हेलो दोस्तों, मैं विशाल और आज की इस वीडियो में हम आपसे बात करने वाले हैं। दोस्तों, क्या आप अपने फेसबुक पे किसी की स्टोरी देखने जा रहे हो तो वहाँ पर साउंड प्रॉब्लम आ रही है। जैसे कि आप देख पा रहे होंगे, कुछ इस प्रकार से दिखा रहा है यहाँ पर। दिस वीडियो हैज़ नो साउंड, ऑडियो माई बिकॉज अनेबल बिकॉज ऑफ म्यूजिक राइट चेंज और अदर डिवाइस। इस प्रकार की प्रॉब्लम आपको शो हो रही है। जैसे कि दोस्तों हम लाइव प्रूफ बताएंगे आपको। जैसे कि हमारी फेसबुक एप्लीकेशंस है, इसको हम ऑन करेंगे तो आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर हम बैक जाएंगे। बैक जाने के बाद में दोस्तों किसी की स्टोरी देखने जाएंगे और देख पा रहे होंगे इस प्रकार से हमारी ये साउंड नहीं आ रहा है, आप देख पा रहे होंगे। और जैसे कि इतना हमने कर दिया है फिर भी हमारी प्रॉब्लम आ रही है। आप किसी की भी आवाज़ नहीं सुन पा रहे हैं। जैसे कि देख पा रहे होंगे इस सिंगर की आवाज़ भी नहीं सुन पा रहे हैं। और हम जैसे कि यहाँ से बैक होकर हम जैसे कि यूट्यूब पे गए। यूट्यूब पे जाने के बाद में किसी है तो यहाँ पर साउंड आ रहा है, ये देख पा रहे होंगे। तो इस प्रकार से साउंड आ रहा है, पर ये फेसबुक एप्लीकेशन की स्टोरी में नहीं आ रहा है, आप देख पा रहे होंगे। हम लाइव आपको प्रूफ बता रहे हैं। तो दोस्तों ये प्रॉब्लम क्यों आ रही है, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं। तो दोस्तों प्रॉब्लम हमको ये वाली आ रही है, ऑडियो माई बिकॉज अनेबल बिकॉज ऑफ म्यूजिक राइट एंड चेंज और अदर डिवाइस। तो दोस्तों इसका मतलब हो रहा है कि यहाँ पर अगर लंबे समय से आपको प्रॉब्लम आए तो इस प्रॉब्लम को कैसे ठीक करेंगे, आज की इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो वीडियो में एंड तक बने रहना है। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक एंड शेयर सब्सक्राइब जरूर कर लेना है। थैंक यू। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं वीडियो को। तो आपको करना क्या है, फेसबुक एप्लीकेशन पे जाना है आपको। एंड यहाँ पर आपको प्ले स्टोर एप्लीकेशन को ओपन करना है। ओपन करने के बाद में आपको फेसबुक का एप्लीकेशन यहाँ पर सर्च करना है। इस पर क्लिक करके अगर आपको अपडेट आ रहा हो तो अपडेट कर लेना है दोस्तों। अपडेट करने के बाद में इस प्रकार से आप अपडेट कर लेते हो। इतना करने के बाद में आपको यहाँ से बैक हो जाना है। बैक होने के बाद में दोस्तों आपको चले जाना है अपने मोबाइल की सेटिंग पर। सेटिंग पे जाने के बाद में दोस्तों आपको यहाँ पर स्क्रॉल डाउन करना है दोस्तों। स्क्रॉल डाउन करने के बाद में ऐप्स का ऑप्शन आपको देखने के लिए मिलेगा, इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद में ऐप मैनेजमेंट का ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। इतना क्लिक करने के बाद में दोस्तों आपको सर्च बार मिलता है देखने के लिए। तो यहाँ पर आप फेसबुक को सर्च कर सकते हैं। अगर आपको नहीं आता है तो स्क्रॉल डाउन करके आप देख लेना है, उस पर क्लिक करना है दोस्तों। क्लिक करने के बाद में इस प्रकार का ऑप्शन आएगा, स्टोरेज यूज पे जाकर क्लियर कैच करना है। एंड यहाँ से और स्टॉप कर लेना है कुछ इस प्रकार से। इतना करने के बाद में आपको परमिशन पे जाना है, जो इसका परमिशन है इस पर क्लिक करना है। एंड यहाँ पर आपको म्यूजिक का ऑप्शन देखने के लिए मिल रहा है, माइक्रोफोन, इसको ऑन करना है। डोंट अलाउ तो अलाउ कर देना है दोस्तों इस प्रकार से। इतना करने के बाद में आपको अपने मोबाइल के पावर बटन को लॉन्ग प्रेस करना है कुछ इस प्रकार से। एंड रिस्टार्ट या फिर पावर ऑफ करके ट्राई अगेन करना है, आपको ये प्रॉब्लम नहीं आएगी दोस्तों। तो दोस्तों इसी के साथ हम फेसबुक एप्लीकेशन को ओपन करने जाएंगे। ओपन करेंगे दोस्तों तो कुछ इस प्रकार से आ जाएगा। आने के बाद में हम किसी की स्टोरी देखेंगे तो कुछ इस प्रकार से आवाज़ आना शुरू हो जाएगी दोस्तों, आप देख पा रहे होंगे ये आवाज़ आना शुरू हो चुकी है। और हम यहाँ पर वीडियो देखते हैं, आने लगी है दोस्तों। इस प्रकार से आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है दोस्तों, आप देख पा रहे होंगे इस प्रकार से आप आवाज़ ला सकते हैं। तो आई होप दोस्तों, उम्मीद है अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक एंड शेयर सब्सक्राइब जरूर कर लेना है। थैंक यू वॉचिंग दिस वीडियोस।